बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका मेज़बान शारिक खान और आप देख रहे हैं एन न्यूज़। नाजरीन, जैसा कि आप लोगों को पता ही है कि एमईटी ने जो है 17 से लेकर 25 तारीख तक मौसम खुशक रहने का अंदेशा लगाया है। तो हमने भी देखा कि 17 तारीख से ही जो है अच्छी धूप निकल आई। उससे पहले हमने देखा किस तरह से जो है यहाँ पे बारिशों के साथ साथ बर्फ़बारी हो गई। तो आज मैं एक एप्पल ऑर्चर्ड में आ चुका हूँ और आप देख सकते हैं कि किस तरह से लोग जो है जोश दर जोर जो है अपने एप्पल ऑर्चर्ड्स की तरफ आ रहे हैं, अपने खेतों की तरफ आ रहे हैं, क्योंकि सीज़न अब पीक पे है। आपको मैं इस रिपोर्ट में दिखाऊंगा किस तरह से जो है लोग जो है अपने एप्पल ऑर्चर्ड में आ चुके हैं, स्प्रेज कर रहे हैं या फर्टिलाइजर्स खाद डाल रहे हैं पेड़ों को, क्योंकि सीज़न अब पीक पे है। तो अब बने रहे इस रिपोर्ट में, मैं आपको दिखाने की कोशिश करूँगा। मे नाव यह जम्मू वगे योतान रूद वह कोर दूर वह बागन मज बे दवा करान खाद त्रावान तो गो ये पे रोब थाम आज कर दवा इंतजाम खाद हुन इंतजाम बे पे यह रूद अम सहूलियत कत गया दवा इंशाल्लाह इंशाल्लाह अम सत नो बहर बे लग बे अवे बागन कुन नेरने लबि जमी गई गया खुशक सारी लिहाजा कर अम सत फायदे रूद पे शीन पे सत। झुमका